आता आपण मुरुड जमिराला जायच्या बोर्टी मध्ये बसलेलो आहे छोटीशी ना नाव आहे जवळजवळ अठ्ठावीस प्रवासी आहेत बसू शकतात पाहू शकतो इथे पोटात गोळा आलेला आहे भुरभुर आहे धडधड आहे <laughs> तरी पण आम्ही सगळे बसलो सगळ्यांनी लाईफ जॅकेट घातलेलं आहे पण तशी काही टेन्शनचं काम नाही आरामात तुम्ही जाऊ शकता आणि मस्त असा सीन सिनरी आणि सुंदर पाणी एन्जॉय करू शकतो सगळ्यांना ओढ लागली ते किल्ल्यावर जाण्याची काही काही ब्लॉक्स बनवत आहे किलाटना पहले जब मार्गदर्शन के लिए गाइड जब किले में आने का ना घुमाने के लिए जैसा बड़ा फैमिली आ गया बीस लोग इक्कीस लोग आ गए ना दो हजार रूपया लेने के छोटा ग्रुप आ गया हजार रूपया चार्जेस करने के पर अभी आपको ना जानकारी के लिए ना इस किले में कोई गाइड वगैरह नहीं मिलेगा तो सेठ लोग वही जानकारी मालूम आता है ना अभी मैं आपको में इसके लिए दूंगा कि जब आप लोग ये किला घूमने के लिए अंदर चले जाएंगे ना तो आपको पता होना चाहिए कि किले में घूमना कैसे है कौन से स्पॉट पे आपको किस तरह से पहुंचना है आप लोगों को ना ये किले के की अंदर है ना घूमने में आसानी होना चाहिए होट में जानकारी दूंगा ना तो अंदर घुमाने वाला छोटी फैमिली से हजार बड़े ग्रुप से दो का चार्जेस नहीं लगेगा सेठ आपका इक्कीस लोग है आपकी तरफ से पाँच छह सो देंगे ये सात लोग है दो तीन सौ देंगे चार लोग है दो तीन सौ देंगे तो ये होड़ी में जो हम लोग काम करते है ना सेठ लोग ये जो आपको गाइडिंग वगैरह जो करते है ना ये पैसे हमारे होते हैं अभी आप लोगों ने टिकट लिया ना हंड्रेड रुपीज पर हेड आपको क्या लगेगा की ये टिकट का पैसा पूरा नाव का है ये टिकट का पैसा हम लोग का नहीं रहता ये गाँव वाले का ना एक सोसाइटी होता है ना रोटी बीटी टिकट भी कितने मालका से असता अभी काम करना मानसा अस्त मैं आपको गाइडिंग दे रहा हूँ सेठ लोग मेरी मालूम सुनो उसके बाद में अपने अपने ग्रुप के तरफ से देना ऐसे अभी सेठ लोग आप लोग यहाँ पे आ गए ना किला घूमने के लिए क्या नाम सुन के आ गए आप लोग यहाँ पे मुरुड जंजीरा सुन के आ गए ना कि चलो अपन मुरुड जंजीरा ट्रिप पे चलेंगे तो असल में ना ये किले का नाम है ना एक अरबी लैंग्वेज में रखा हुआ था इसको एक जजीरा बोला जाता है जैसा मराठी के अंदर में क्या होता है जल यानी पानी जीरा यानी एक समंदर के बीच में आइलैंड होता है ना तो इसको रिपीट करके ना शॉर्ट फॉर्म में पूरा मुरूर जंजीरे के नाम से फेमस किया हुआ है। तो न समंदर और मछुआरे का मुखिया था जिसका नाम था राजा राम पाटिल जो यहाँ का लोकल था ये सिद्धि जोहर कहाँ से था तो ये बाहर कंट्री से था अफ्रीकन से था समंदर के बीच में ना ये लौंग इलायची का व्यापार करने का तो इसने क्या किया सिद्धि लोगों ने राजा राम पाटिल से दोस्ती यारी किया और ये जगह को ना पूरा अपने अंडर में किया और इसका कंसेशन किया हुआ है ग्यारह और ग्यारह सो चालीस ये किला बनने में ना पूरा बाविस साल लगा अब ये किला बनने में पूरा बाविस साल क्यूँ लगा तो बारह घंटे के अंदर है ना पानी के अंदर छंटा हाईटाइड होता है छह घंटा लोटाइड होता है यानी भरती अस्तर ना पानी सेठ लोग अभी आप लोग ये ये किला घूमने आ गए ना अब का वक्त है जैसा धीरे धीरे पानी नीचे उतर जाएगा ना तो ये किले की जो जमीन होती है ना आईलैंड ये अपने को पूरा दिखाई देता है अभी कैसा आप उन घर बनाते हैं तो पहला आप उन घर का क्या बनाते हैं अपना पाया बनाते ना फाउंडेशन सेठ लोग उस तरह से ये किले का जो फाउंडेशन है ना ये जमीन के पंद्रह फीट नीचे है और इस किले की जो हाइट है ना नीचे से ऊपर तक पूरा चालीस फीट का हाइट है सेठीस से एकड़ में ये किले को बनाया ना इसका तीन रीजन दिया हुआ है इसका पहला रीजन क्या है कि ये जो फेडी वाली जो नाव है ना जब तक इस किले के पास में लगने जाएंगे ना अपने को ये गेट का ना कहीं से भी पता नहीं चलेगा किला चल गेले ना तुम्हारा माति पड़ना गेट कुटे अब दूसरी खास बात क्या है ये सेट लोग किले के चारों बाजू में आपको यहाँ पे क्या नजर आता है पूरा सॉल्टी वाटर है ना खारा पानी किला चेत मदी गोड़ पानी आपको अंदर में दो स्वीट वाटर लेक दिखाई देंगे तीसरी खास बात यह है कि इतना बड़ा किला देखो पानी के बीच में खड़ा हो गया ना समंदर मदी लाटे स्तर ना समंदर की लहरें टकराने से ये दीवारों का पत्थर डैमेज हो गया पर ज्वाइंट ने अपनी जगह नहीं छोड़ा है सेठ हजार साल पहले ना ये किले के बांधक में ना सीमेंट का इस्तेमाल नहीं है किले के बांध का मेरा पांच मटेरियल है इसमें मीठा गुड़ चूना समंदर की रेत पूरी डाल और सीसा लेड बोलते हैं ना ये पांच मटेरियल का वापर किया हुआ है है लोग अंदर जाने के बाद है ना आपको 45 मिनट में ये पूरा बाविस एकड़ किला घूमना नहीं है अगर आप लोग को पूरा बाविस एकड़ किला घूमना होगा ना तो मिनिमम अपने को तीन से चार घंटा चाहिए पर पौने घंटे में ये किले के अंदर देखने लायक मेन मेन स्पॉट है जंजीरे में ना बारह तेरह पॉइंट है सेठ लोग आपको इस किले में जाके बारह तेरा पॉइंट क्या घूमना है तो अंदर के तरफ में मीठे पानी के तालाब तो वॉच टावर बारूद खाने नजारखाने रानी का शीश महल राजा का दरबार मस्जिद मंदिर ये किले के की अंदर है ना पूरा गाँव बसा हुआ था सेठ लोग हिंदुस्तान की तीन नंबर दो पे इस किले में रखी हुई देखो सामने किले जी तड़बंदी अस्तर ना ऊपर के तरफ में देखो विंडो में आपको यहाँ से भी दिखाई देंगी सेठ जिस तोप का नाम है कलाड़ बांगड़ी तो सेठ लोग पहला तो आप लोगों ने कहा पे देखी होंगे तो बेजापुर के अंदर में एक मुलुक मैदान तोप है से दूसरा आप लोग दौलताबाद का किला घूमे होंगे वहाँ पे कौन सी तोप है मेंढा तो उसी तरह ये जंजीरे की एक कलार बांगरी तोप है। तो सेठ लोग ये तोप का गोला तक पहाड़ी इलाका दिख रहा है रास्ते से यहाँ पे नाव वगैरह शिप लेके आएगा ना तो अंदर में आपको छोटी वाली तोप नजर आएंगी जिसका गोला आधा से एक किलोमीटर दूरी पे फायर होने का लोग अभी आप लोगों ने ये जंजीरा फोर्ट घूमने के लिए नाव का इस्तेमाल किए ना आपको जेटी से कोई दूसरा ऑप्शन दिखाई दिया आपको किले में जाने के लिए नाव के सिवा कोई ऑप्शन समझ में नहीं आता है ना तो पहले जमाने के लोग किले के की अंदर से कैसा ना जाना करने के तो राजा ने ना ये किले के की अंदर से एक रास्ता निकाला था भूयार बोलते है ना पाना से खाल का रास्ता अतः किड़ला ने दावत से मदो की थी पच्चीस से तीस फीट से किला के

समंदर का पानी पूरा ये टनल में चला गया इसके लिए पूरा रास्ते को ब्लॉक किया हुआ है हाँ, जंजीरा किला एक पलीगढ़ किला वो किला है ना आपको तीन पीस में दिखाई देगा तो उस किले का पहला नाम है पदम दुर्ग सेकेंड नाम क्या किया हुआ है कासा किला सोला एकड़ का एरिया है साढ़े पांच सौ साल पुराना किला है संभाजी महाराज हो मस्त सगळ्या बोटी निघाले आहेत काही मुरुड जंजीरांना येत आहेत तर काही मुरुड जंजीराहून निघालेले आहेत <laughs> मस्त अशी होळीची सैर आपण अनुभवू शकतो मुरुड जंजिरा किल्ल्याला भेट देताना थंड निळाशर पाणी <laughs> अरबी समुद्र किनारा <laughs> त्याच्यावर <रहे>, मस्त <laughs> थोडे हे सगळे पर्यटक किल्ल्यावर जाण्यासाठी थांबलेले आहेत काही येणारे आहेत काही जाणारे <laughs> तुफान अशी गर्दी झालेली आपण पाहतो आणि वीकेंड असल्यामुळे आणि सुट्ट्यांचा काळ असल्यामुळे भरपूर पर्यटकांची गर्दी झालेली आपल्याला दिसते गावातून आल्यावर हे एकच असं गेट आहे जिथे आपण जंजिरा किल्ल्यामध्ये प्रवेश घेऊ शकतो अनेक पर्यटकांची गर्दी झालेली आपण पाहतोय उचंड आहे सुट्ट्यांचा काळ आहे आणि म्हणून जंजिरा पाहण्यासाठी अनेक पर्यटकांची गर्दी झालेली आपण पाहतोय बोटीतनं उतरणारे पर्यटक आणि त्याच बोटीतनं रिटर्न जाणारे पर्यटक अशा दोन्ही लाईन्स इथे आहेत हा वरून आपण पाहतोय हो मुरुड जंजिराचे काही क्षणचित्र इथे सगळं सरदारांसाठी वगैरे तळं आहे म्हणजे राजवाड्याला पुरवे पुरेल एवढं पाणी या तळ्यात साठवलं जातं महाराजांनी किती मोठ्या दृष्टिकोनातून ह्या प्रत्येक किल्ल्याचं बांधकाम केलेलं आहे यातून आपल्याला पाहू शकतो आपण तटबंदी आणि हे गोड पाण्याचं तळं जिथून पूर्ण राजवाड्याला इथून पाणीपुरवठा होत असतो काही मंदिरांचे अवशेष राजदरबार महाराण्यांचं वसतिगृह हे आपण इथे पाहू शकतोय आणि बाजूनी वेढलेला अरबी समुद्राने वेढलेला हा मुरुड जंजिरेचा किल्ला आपण पाहू शकतोय

जिल्ह्यातील हा मुरुड गावापासून जवळ आहे मुरुड जंजिरा हा किल्ला आहे अभ्यक्ती असलेला हा किल्ला आपण इथे पाहू शकतो महाराजांनी काय आपल्या काय दूरदृष्टी होती की राजवाड्यावर पूर्ण सगळ्यांना पाणी मिळावं म्हणून ते दोन पाण्याचं तळ बांधलं आणि थोडे अवशेष उरलेले आहेत किल्ल्याचे पण तरीसुद्धा हा किल्ला कोणीही आजपर्यंत जिंकू शकला नाही पोर्तुगीज इंग्रज सगळे इथे हल्ला करून गेले पण कोणालाही हा किल्ला महाराजांकडनं घेता आलेला नाही आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांना आपण वंदन करूया या किल्ल्यावर येऊन आणि असा हा मुरुड शंजिराचा किल्ला आज आता लाड मुरुड शंजीरा किल्ल्यावर लाड बांगडी तोफ ही प्रसिद्ध आहे शत्रूवर हल्ला करण्यासाठी तोफेतून इथे डागली जात असे शत्रूवर या खिडक्यांमधून शत्रू टिपता येत असे आणि त्या शत्रूवर तोफ डागली जात असे प्रसिद्ध अशी लाल बंगडी तोफ आपण पाहू शकता आणि अशा रीतीने मुरुड जंजीराची ट्रीप झालेली आहे आणि आता आपण परत किनाऱ्याला ना लागत आहोत